साथ बैठ के तो देखो जरा उनकी खिदमत करके तो देखो फिर देखो रब ताला हमारे ऊपर कितना मेहरबानियां फरमाता है और ये ये हमें सिर्फ सिर, हमें पता चलता है उनके जाने के बाद जब हमारे माँ बाप हमसे दूर हो जाए जब चले जाए फिर हमें पछतावा होता है फिर हमें रोना आता है कि हाय हमारे माँ बाप हमसे जुदा हो गए जब जिंदा थे तो हमने पूछा तक नहीं जब जिंदा थे हम उनके पास बैठते नहीं थे और ये ये फितरत है हमारी हमारी फितरत बन चुकी है कि जो भी चीज़ हमें बगैर मुशक्क़्क़्क़्क़त के मिले हम उसकी क़दर नहीं करते और जिस चीज़ के लिए हमें मेहनत करनी पड़े उसकी हम बड़ी क़दर करते हैं माँ बाप हमें बग़ैर मेहनत के मिल जाते हैं और वो हमारे लिए मेहनत करते हैं पूरी दुनिया में एक वाहिद हस्ती बाप की है जो सारा दिन कमाता है सारा दिन जून जुलाई की धूप बर्दाश्त करता है तब तक रोडों पर रेहड़ियाँ लेकर देखा है मैंने लोग फिर रहे होते हैं मेहनत मजदूरी कर रहे होते हैं पता नहीं कितनी कितनी मंजिला बिल्डिंग बना जाते हैं मेहनत मजदूरी करते हैं किसके लिए अपने बच्चों के लिए और एक वालिद ही वाहिद वो हस्ती है जो सारा दिन कमाता है लोगों की तरह तरह की बातें सुनता है गालियाँ भी सुनता है किसके लिए अपने बच्चों के लिए और जब घर आता है ना फिर ये नहीं कहता कि ये सब मेरा है बल्कि सब कुछ निकाल के रख देता है कि बेटा ये सब दे रहा है मेरा तो कुछ है ही नहीं बस बच्चे तू हमारा ख्याल रखता रही बस तू हमसे प्यार के साथ बोलता रही हमारे साथ ऐसे मोहब्बत के साथ रही हमें और कुछ नहीं चाहिए और माँ बाप को बच्चों से कुछ चाहिए भी नहीं माँ बाप ने कभी अपने बच्चों से कुछ नहीं मांगा जब भी मांगा हमने मांगा कि अब्बा हमें यह भी चाहिए अब्बा हमें यह भी चाहिए और हमारे वालद ने हमें वो चीज़ ला कर दी और वालद का बस नहीं चलता बच्चा जब कोई ख़्वाहिश करे ना कि अब्बा ये चीज़ चाहिए और पैसे ना ना हो तो उसका दिल ये चाह रहा होता है कि कि कोई ऐसा बंदा हो जो मेरा जिसम ख़रीद ले और मुझे पैसा दे आज मेरे बच्चे ने ये ख़्वाहिश की है मैंने अपने बच्चे की ख्वाहिश पूरी करनी है लेकिन जब वो बूढ़े हो जाते हैं ना हजरत हम उनका ख्याल नहीं करते जब वो बूढ़े हो जाते हैं, हम उनको पूछते तक नहीं है अठारह से बीस साल की उम्र तक हम अपने वालदेन के ख़र्चे पे पलते हैं हर चीज़ का हमारा वो ख्याल रखते हैं जब हम बड़े हो जाते हैं जब हम कुछ कमाने लग जाते हैं फिर हमें हमारे माँ बाप जो है वो हकीर नज़र आने लग जाते हैं, फिर हम माँ बाप को पूछना छोड़ देते हैं फिर अगर हमारे माँ बाप हमसे कुछ मांग भी लें तो फिर हम आगे से यही क्या कहते हैं और मैंने सुना है यही हम कहते हैं कि अब्बा हमारे अपने खर्चे नहीं पूरे होते आपको कहाँ से दे और हम दुआ कर रहे होते हैं कि अब्बा बीमार हो गया बस रब ताली इसको ले अब लेकिन हमारे माँ बाप ने कभी ये बात नहीं की चाहे हम लास्ट स्टेज पे क्यों ना मैं एक दफ़ा अपनी बेटी की दवाई लेने गया था ये म्यू हॉस्पिटल बड़ा हॉस्पिटल है वहाँ पर मैं दवाई लेने गया तो मैंने देखा कि माँ बाप अपने बच्चे को ना वो बिस्तर पर लिटा कर ले आए और उसकी हालत क्या थी कि उस बच्चे के पैर भी नहीं थे टांगे मुकम्मल नहीं थी हाथ भी नहीं थे ये यहाँ तक कटे हुए थे और टांगे भी मुकम्मल कटी हुई थी उसको पता नहीं क्या क्या लगा हुआ था लेकिन मैंने उसके वालदेन की हालत देखी रो रहे थे उनको उम्मीद थी कि हमारा बच्चा बच जाएगा कुछ भी नहीं था सहारा भी नहीं था और वो कुछ कर भी नहीं सकता था लेकिन वालदान तब भी उसके लिए तड़प रहे थे और हमारे माँ बाप हमारे घरों में बैठे होते हैं उनको चाहे जिस तरह की मर्जी तकलीफ़ हो जाए हम उनको पूछते तक नहीं है लेकिन साहिबो माँ बाप की दुआ जो है ना वो बंदे को वहाँ तक ले जाती है जहाँ तक उसकी सोच भी नहीं होती माँ बाप की दुआ जो है वो नबियों से मिला देती है माँ बाप की दुआ जो है वो रब ताला रब ताला के करीब कर देती है और रब की रज़ा ही वालद की रज़ा में है रब की रज़ा ही वालदान की रज़ा में है लेकिन आज हमें वालदान की रज़ा से कोई सरोकार ही नहीं रहा आज हजरत जी यकीन जानी है यकीन जानी है जितना भी बंदे यहाँ पर बैठे हुए हैं या जहाँ तक ये पैगाम जाएगा कोई भी बंदा ऐसा नहीं होगा कोई भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो रात को घर जा अपने बाप के पास या अपनी माँ के पास बैठता होगा या कोई भी ऐसा बंदा नहीं होगा जो सुबह घर से आते वक्त अपनी घर वाली को बोलेगा कि आज मेरे वालदे से मेरे अब्बा से या मेरी अम्मा से पूछना उनको जो पसंद हो वो घर में पकाओ। नहीं हमारे अपने बच्चों की ख्वाहिश चलती है और हमारे वालदे उसी में राजी रहते हैं और बसाओ का तो ये होता है कि हम अपने वालदेन को कह रहे होते हैं कि अब्बा जी हूँ बस करो तंग ना किया करो ये भी सुनने को मिली है और एक दफ़ा तो मैं मैं रोने लग गया ये बात सुनकर और पनाह मांगने लगा कि एक बुज़ुर्ग था सफ़ेद दाढ़ी उसकी और उसने मुझे आके कहा कहने लगा कि अलामा साहब मेरे बच्चे को हिदायत करें इसको समझाएं मैंने कहा हुआ क्या तो उसने कहा कि मेरा बच्चा इसको मैंने हाफिज़ कुरान बनाया और ये नौजवान है इसके मुंह पर दाढ़ी भी है कमाता भी गया इसने पता है क्या किया रात मैंने इसको समझाने की बात किया गुस्से में आकर इसने मुझे थप्पड़ मारे है बेटे ने बाप को थप्पड़ मारे और बाप रोता हुआ मेरे पास आया और आकर कहने लगा कि अलामत साहब इसको हिदायत करें आप इसने रात मुझे थप्पड़ जोड़ दी है ये मैंने खुद सुने हैं यार माँ बाप इसलिए रह गए थे हमारे हर दूसरे घर में यही दास्तान है लेकिन माँ बाप बताते नहीं हैं कैसे बताएं उनकी बेजती है लेकिन बच्चे तो कर रहे हैं बच्चे तो माँ बाप के साथ सख्त रवैया रख ही रहे हैं छोटा सा बच्चा नहीं मानता बाप के कहना नहीं मानता माँ का कहना नहीं मानता आगे से भोंकते हैं बकवासात करते हैं और हजरती यहाँ तक भी सुना है हमने कि बच्चे जो गए माँ जब बोल रही हो ना ज़्यादा जब गुस्से में आ जाए तो बच्चे कह रहे होते हैं ये भौंक रही है ये भी सुना है हमने लेकिन जिन्होंने माँ, माँ बाप की कदर की ना जिन्होंने माँ बाप की खिदमत की उनको फिर रब तला ने बड़ा नवाजा कि आज हम इस चीज़ से महरूम हैं आज हम अगर परेशान हो जाए ना तो हम दरबार पर भागते हैं तावीज़ लेने के लिए तावीज मानते हैं हम लेकिन इतना भी नहीं मानना चाहिए जितना हमने मान लिया दरबारों को जितना हम वो करने लग गए ना इतना नहीं था हमने बहुत गलत तरीके से शुरू कर दिया सिलसिला जब भी कारोबार बंद हो जाए जब भी कोई परेशानी हो जाए घर में सबसे बड़े पीर मुर्शिद हमारे माँ बाप बैठे हुए हैं, उनसे दुआ करो काम ना चले फिर कहना